हाय गाइस, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आई मोहम्मद उमर और माय चैनल पंच। और आज हम बताने जा रहे हैं आपको नाज़रीन बिल्लियों के बारे में। बिल्लियों को कैट्स कफिंग, स्नीजिंग, फ्लू, फीवर यानी कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम वगैरह के बारे में और इसका इलाज। ठीक है, तो स्किप मत कीजिएगा वीडियो। मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि अपनी वीडियो को ना मिनिमाइज़ करूँ, शॉर्ट से शॉर्ट बनाऊँ, जल्दी बता दूँ और बेहतर बताऊँ जितना मैं एक्सपेरिमेंट कर चुका था अपनी कैट्स पे। तो अगर आपकी कैट्स को इसी में ऐसे मौसम बदल रहा है, हमें भी हो जाता है, बिल्लियों की भी हो जाता है, आप उनको बाहर खेलने से मना करें, मतलब कि रोक लें। आप रात को इस बिल्लियाँ खेलती हैं, कोशिश करेंगे इंडोर उनके प्ले का कुछ आप इंतजाम करें, कोई टॉयज़ वगैरह, कोई आप बॉल ले आएँ, बॉल दे दें, वो बॉल से खेलती रहें, या कुछ भी और चीज़ जिससे वो खेलना पसंद करें कि वो इंडोर रहें रात को कम से कम, सर्दियों में और इस सीज़न में ख़ास तौर पे, क्योंकि उनको हो सकता है फ्लू वगैरह। तो क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स के मुझे कमेंट्स आ रहे हैं और मुझे मैसेजेस आ रहे हैं कि आप इसका बताएं, तो फिर एक एक को बताना काफ़ी मुश्किल है, तो इसलिए मैंने कहा वीडियो बना कर डाल देता हूँ। तो इनकी वजूहत ही होती हैं, आपकी कैट को लंग्स इन्फेक्शन हो सकता है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकता है, कोई वायरल डिजीज़ हो सकती है, उसको जो इनके होते हैं पोलेंस वगैरह होते हैं, जब ये स्प्रिंग का या समर का सीज़न आता है, जिस भी सीज़न में कुछ तरफ के पोलेंस वगैरह ज़्यादातर अमूमन तौर पे लाहौर से और उससे अपर रीजन जो है इस्लामाबाद की तरफ, वहाँ पे चीज़ ज़्यादा होती हैं। और एक KPK के जो एरिया हैं जो कि दरख्त से और ग्रीनरी से रिच हैं, भरे हुए उन जगहों पे, और इसलिए वहाँ पे लोगों को नज़ला ज़ुकाम खांसी भी ज़्यादा होता है। अनलेस कि आपकी कैट को कैंसर ना हो, उसको कोई वायरल डिजीज़ ना हो, ठीक है, और इतना डीप इन्फेक्शन ना हो। जो मैं आपको क्योर बताऊंगा, मैं आपको बताता हूँ क्योर इनिशियल लेवल का, यानी कि अगर फर्स्ट या सेकंड स्टेज पे हो आपकी कैट, तो अनलेस कि आप बहुत मेहनत करके उसको थर्ड स्टेज से भी हेल्थ की तरफ ले जा सकते हैं। लेकिन सब चीज़ का जो आपको क्योर करना होता है ना, बेशक आपकी अपनी लाइफ से हो या कैट की, कुछ भी प्रॉब्लम लाइफ की हो, इनिशियल स्टेजेस से ही हमेशा क्लियर किए जाते हैं। ठीक है, तो इनके जनाब सोल्यूशंस ये हैं जो मैं करता हूँ, मैं वही बताऊँगा आपको। आपने अपनी कैट को कोई भी ठंडी चीज़ नहीं देनी। फॉर एग्जांपल आइसक्रीम्स, ठंडी चॉकलेट्स, ठंडा दूध, सूप, फ्रिज में रखा हुआ सूप, बॉइल्ड मीट, क्योंकि वो अक्सर मैं फ्रिज में रख देता हूँ। अमूमन सब लोग रखते हैं, बॉइल्ड फ्रिज में रखते हैं, बाहर तो रखते नहीं हैं। फ्रिज में रखा हुआ मीट और जो भी चीज़ फ्रिज से लेने की ठंडी चीज़ जो कि इतनी ठंडी हो वो नहीं देनी उनको, क्योंकि एक दो टाइम तक तो बर्दाश्त कर लेते हैं, क्योंकि बाद में फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर उनको इन्फेक्शन होना शुरू होता है इस चीज़ से। और आपने उनको ज़मीन पर रख के नहीं देना, उनके बर्तन में, गंदे बर्तन में नहीं देना। कोशिश करें कि पेट का जो भी आप यूटेंसिल यूज़ कर रहे हैं, बर्तन जिसमें आप उसको दे रहे हैं, या अगर प्लास्टिक शीट रखा हुआ है आपने कोई दस्तरखान के लिए उस पर दे रहे हैं, तो उसको क्लीन कर दें, एक दफ़ा वाइप कर दें, कपड़ा मार दें, हाथ मारते हैं, फूंक मार दें, एटलीस्ट डस्ट ना हो उस पर। प्लेन फर्श हो, साफ़ सुथरा हो, उस पर दे सकते हैं, खा लेते हैं, लेकिन गंदी जगहों पे नहीं दें। ये नहीं कि आने जाने के रास्ते पे आप उसको डाल दें कि ये लो खा लो, ये हर जगह पे ऐसे नहीं करें। ठीक है, और इसके क्योर का ये है कि आप लोग इसको, वेट अ मिनट, सिरप्स, मैं अपनी कैट को सिरप देता हूँ। ठीक है, अगर उनको कफिंग वगैरह हो जाती है तो, और मैंने बस एक दफ़ा ही सिरप उसको पिलाया और अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल बहुत जल्दी क्योर हो गई। सिरप जनाब, आप जो हाइड्रिलिन और सैनकोज जो हम लोग सिरप इस्तेमाल करते हैं, इन दो सिरप से, और जो भी इस तरह के सिरप हो ना जो कि पानी के जैसे पतले हों, जिनमें अल्कोहलिक क्वांटिटी या कोई ऐसा ड्रग ज़्यादा डाला हुआ हो, एंटीबायोटिक कुछ या कार्डियोस्टेटिक ड्रग्स होते हैं, ज़्यादा यूज़ किए हुए होते हैं, वो नहीं दें, क्योंकि उससे उनको खांसी आएगी, वो नाक से बाहर निकाल देंगे, कैट नहीं पिएगी, नहीं पसंद करेगी। दूसरी जो इंतहाई कड़वी मेडिसिन हो, जैसे पैराडोल वगैरह का सिरप आता है, वो बहुत कड़वा होता है, वो सिरप आपने बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। मैं आपको सिरप बताऊंगा, आपने वो यूज़ करना है। मैं किसी भी चीज़ को प्रमोशन नहीं दे रहा हूँ, मैं किसी भी चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, मैं वही बता रहा हूँ जो बहुत बेटर है। जैसे चिकन फीड का बताया था, मैं ब्रॉयलर नहीं बिकवा रहा था, मैं इलाज बता रहा था। तो मेरे पास ही है, इधर मैंने इसका इमेज डाउनलोड किया हुआ है, क्योंकि मुझे इसका मिल जाएगा। ये देखें, आप देख सकते हैं इसको, ब्रॉन्चिलेट, मेरा ट्राइपॉड नज़र आ रहा है, ये ब्रॉन्चिलेट सिरप है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, नाम लिख लें, शक्ल याद रख लें। और सिरप आपने खांसी में अपने लिए भी यूज़ करें तो ऐसा सिरप यूज़ करें जो कि सूदिंग हो, यानी कि जिसको आप पिए ना तो वो, सॉरी, जिसको आप पिए ना तो वो आपके मतलब गले में ऐसे लग जाए, जैसे वो एड्स में दिखाते हैं ना, ये टैबलेट वगैरह जो आप खाते हैं खांसी के लिए, पता नहीं कौन सी होती है वो,
तो जैसे वो मतलब बिल्कुल घुल के लग जाती है गले में जाके, ऐसा सिरप। इसलिए मैंने आपको मना किया हाइड्रिन और सैनकोस वगैरह जो पतले लिक्विड टाइप पानी की तरह के सिरप है वो नहीं, जो थोड़े थिक हो ना, शीरा जिसको कहते हैं, जो शीरे की तरह के सिरप हो, यानी कि जो आप इसको निगलें तो वो आपको बिल्कुल ऐसे आराम से जाता महसूस होता है यहाँ से, वो सिरप आपने अपनी कैट के लिए यूज़ करना है। आप उसको सिरिंज में आप लें 2 सीसी लें, अगर बड़ी कैट है आपकी 5-6 मंथ की और छोटा किटन है तो उसको 1 सीसी, अगर 3 से 4 मंथ का किटन है 1 सीसी इज़ एनफ। ठीक है, आई होप कि आप लोग सिरिंज से पिलाना आता हो, अगर नहीं पिलाना तो सिरिंज से तो मुझे कमेंट कर दें, मैं आपको उसका तरीका भी बता दूंगा अपनी कैट पे दिखा के। ठीक है नाज़रीन, और अगर इनको फीवर हो तो आपने इसको ब्रूफिन देना है, ब्रूफिन सिरप जो हम लोग कॉमनली यूज़ करते हैं वही सिरप अपनी ब्रूफिन अपनी कैट को भी पिला देना है। और पिलाना किस तरीके से कि आप अगर आपकी कैट डायरेक्ट वो सिरप नहीं ले रही उसमें आप थोड़ा सा दूध मिक्स कर लें, लेकिन जो मैं आपको खांसी का सिरप बताया इसमें दूध मिक्स नहीं करना, बगैर उसकी बहुत फ्लेवर्ड और बहुत मज़े का होता है। अगर आप खुद भी पियेंगे ना पूरी बॉटल वैसे ही पी जाएंगे, क्योंकि उसका मुझे फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, आप खुद भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ब्रूफिन और खांसी वाला ये सिरप मिला के आप, ठीक है, ब्रूफिन, और याद रख लें इसको, आप लिख लें, अपने दोस्तों को बताएं, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब माय चैनल। और अगर किसी को इंग्लिश में चाहिए तो वो बता दे, आई कैन मेक इट, क्योंकि हमारा रीजन ये है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और जो ओवरसीज़ ये हमारे हैं सब कॉन्टिनेंट के ये पीपल हैं जो कि हिंदी और उर्दू समझते हैं, ये उनके लिए होती है। क्योंकि अमूमन देखें इंग्लिश में तो बहुत कुछ भरा हुआ है, लेकिन जो इस एरिया के अगर हम भी इंग्लिश में बनाते चलेंगे तो वो डिसमैच हो जाएगी चीज़ और सब लोगों तक बात नहीं पहुँच, इसलिए कम्युनिकेशन अपनी लैंग्वेज में ज़्यादा अच्छा होता है, मुझे भी आसानी हो जाएगी और आप लोगों को भी। ओके गाइस, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।